हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। पहले बैच का चौथा बच्चा जो है वो हम बुला रहे हैं। जैद जैद अगर आप रेडी हैं तो आ जाए बेटा। शाबाश, बुक्स दे दें। आपका भी होम लो का टेस्ट है बेटा? यस सर। अच्छा, आपसे एक सवाल पूछ लूँ बेटा, इससे पहले तैयारी है आपकी? यस। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है और कब इन्वेंट किया? कीबोर्ड को क्रिस्टोफर लैथम शोलिस ने इन्वेंट किया 1868 में इन्वेंट किया। 1868 में। शाबाश, वेरी गुड। इसका मतलब है आपकी तैयारी है। टाइपिंग पर आ जाए फिर आप अपने बुक पे सीधा ही जो है वो चेक करते हैं कि आपकी हफ्ता भर की टाइपिंग की स्पीड या एवरेज क्या रही है। शाबाश। जी सर, ये 40 वर्ड्स पर मिनट है ये स्पीड, और मिस्टेक्स फिक्स मिस्टेक है 10। अच्छा जी, 40 वर्ड पर मिनट है? जी सर। अच्छा, मिस्टेक सारी ठीक की गई जी है? सारी ठीक है। 40 सेकंड से बेटा, बहुत अच्छे। शाबाश, आपका स्कोर तो जो है वो अच्छा है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि अच्छा स्कोर आएगा। ठीक है, 40 वर्ड पर मिनट हम यहाँ नोट करते हैं। ठीक है बेटा, आ जाए। शाबाश, चले जाए हम। ठीक है, थैंक यू।